ऐसा लग रहा था कि आदमी लगभग सफल हो गया था, लेकिन कुत्ते का विशेष ध्यान रखने पर उच्च अधिकारियों ने असंतोष जताया। उन्हें लगा कि आदमी काम में लापरवाही करने लगा है और कुत्ते को पहले ही संभाल लेना चाहिए। आदमी ने बड़ी मेहनत की थी जब उच्च स्तरीय आदेश को रद्द किया गया, लेकिन जब आदमी वापस पहुंचे तो उन्हें बताया गया कि डोगो की माँ और उसका बच्चा दोनों मार दिए गए। दरअसल सहकर्मी ने आदमी को बॉस से बात करते हुए सुना और उसने केवल आधा सुना और सोचा कि कुत्ते को आज सजा मिलने वाली है। वह बेचारा, तो उसने पहले ही वापस जाकर वह मूर्खता कर दी। आदमी यह सुनते ही टूट गया, लेकिन उसे अपने साथी को दोष देने का समय नहीं था और जल्दी से आदमी को ढूंढने लगा। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। इस वक्त कुत्ता बहुत बेचैनी और दुख में था क्योंकि उसे बच्चे की कोई खबर नहीं थी। ये सब देख उसका पागलपन बढ़ गया और उसे अब कुछ भी परवाह नहीं थी। सुनकर गुस्सा नहीं आया, बस ऐसा लगा था कि आदमी और सहकर्मी के बीच कितना बड़ा विवाद हुआ। सहकर्मी कैसे माफी मांगेगा, इसका भी कोई परवाह नहीं। अभी आदमी का कुत्ता पालने का प्लान पूरी तरह से विफल हो गया। 7 दिन जल्दी ही बीत गए और आदमी क्रीमेशन मशीन के पास खड़ा हो